उस बाद नंबर 6 पर मैं हूँ पहुंचा इसना आया दी पीस पोइम बेसिकली एक पोइम जी लिखी हुई है तुम तक सकने हो इसने क्या ट्रीज जे बनते हुए कि सही नज़र नहीं उठना लेकिन शायद तुम साइड पर अच्छो इधर तो तुम की नज़र आ जाए ये काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस सफ़र से यानी कि काफ़ी ज़्यादा दूर सी चलो इस बाद चलने ये पर जो ब्रिज है बहुत प्यारा ब्रिज है तकने अगर मैं उधर जाना तो फिर मैं तुसें दसा लेकिन उस तो पहले मैं तकना कि जो नंबर 7 है वो केड़ी साइड पर है लेकिन है कि जो ब्रिज है बहुत प्यारा ब्रिज है सामने उसने दूसरी साइड पर एक और पोइम लिखी हुई है आई थिंक ये डिफरेंट है लेकिन मैं अगर जिस ब्रिज ना जिक्र किया सी उस ब्रिज ने उपर जाना पैसे भी क्यों क्योंकि मैं चेक किया इस तो अगली जी लाइट्स लगी हैं वो इस ब्रिज ने उपर लगी हैं और ब्रिज तो बाद मैं पहले इतना आया सा एक रूफ टॉप गार्डन है बेसिकली उतना उपर करी गया और तकरीबन 3 जी इंस्टॉलेशंस हैं वो उतना लाइया ने यानी कि 3 डिफरेंट किस्म दी जो लाइट्स हैं तो मैं और तुसा की जड़ा वा उधर खड़ना वा ये जो ब्रिज है वो आई गया इसका नाम है क्रॉस ले रेल प्लेस उस तो बाद इतों जोड़ा और जो रूफ टॉप गार्डन है तुम उसने पर जाई सकने हो तुम कि पहले 7 8 9 जी इंस्टॉलेशन हैं उतना अपर ही तुम कि पहले अपर खड़ी गए और जी इंस्टॉलेशन हैं वो दसना वा फिर मजीद तकने कि अस कुछ जाई सकने
और इतना काफ़ी देर वॉक करने से बाद में पहुँचे था इस साइड पर जोड़ा वा 10, 11, 12 और 13 वो इतना लगी हैं। ओहो ये वाली जी है ना ये सबसू मज़े नहीं सी, लेकिन पता नहीं लाइट्स की नहीं ऑन हुई हैं। पिछली दफ़ा मैं आया सा और बहुत मज़ा आया सी, और मेरी समझ नहीं लगनी भी कि लाइट्स की नहीं ऑन हुई हैं। शायद जड़ा वा वो लाइट्स होना ऑन करी देन, चलो तकने। लेकिन यह है कि इसने अंदर जाएगा तो दसना पिछले बार जड़ी सी वो थोड़ी जी डिफरेंट सी इसने विच। और गाइज और मैं जाना पे जरा पिछला सी बहुत ही अच्छा सी, इसने पर मैं काफ़ी ज़्यादा टाइम जरा वो गुजारिया और मैं मज़ीद जाना पे और नंबर 10 सी हो और टोटल जड़े वो 13 है और बाकी 3 जड़े वो इतना ही है, इस इतने ज़्यादा दूर को नहीं। और उन्हें दसिया कि बाकी 3 जड़े वो इतना ही है। वैसे काफ़ी लंबी वॉक है, मैं तुझे दसा कि तकरीबन मैं घंटे से ज़्यादा ही गया, मैं वॉक करना 1.5 घंटा ही गया उसी, क्योंकि मैं 6 बजे तकरीबन स्टार्ट किया सी और हम तकरीबन 10:30 7:30 जड़ा हुआ होने पे। नैक्सट जी है वो वाली है लाइट्स तकने है कि इतना क्या होना पाया।
और गाइस इस तो बाद आई थिंक अगर एक या दो रहना है फिनिश हो सन तो फिर मैं अपनी वीडियो की भी जड़ा वो मैं फिनिश कर सा उम्मीद करना कि इंजॉय करने सो टू बी ऑनेस्ट मैं तो बहुत ज़्यादा इंजॉय करना पे एक के सामने आई थिंक और एक उस साइड पर है एक आई थिंक है सामने जो बिल्डिंग पर जिस तरह शो करने पे अच्छा लास्ट टाइम इतना लाइट्स लिया सी लेकिन लास्ट टाइम जड़ियाँ लिया सी वो टोटली डिफरेंट सी बाकी ये जड़ा वा चलो एक कोल चाहिए कि तुसें गी दस्सना बड़ा इंटरेस्टिंग लगना पाया वो वाला तो तुसें गी दस्सना ही वो काफ़ी दूर नज़र रखना पाया सी यही था जो बेंचेस है उन्होंने पूरी लाइट्स लाइया है ना देख सकने बड़े प्यारे लगने पे मैं इतना हूँ अपनी वीडियो की ख़त्म करने लगा क्योंकि ये जरा जिस पॉइंट पर मैं आए एग्जिट पॉइंट है और अपना बहुत सारा ख्याल रखे और दुआ याद रखे अल्लाह हाफिज़।